ठंड पड़ने लगी है दोस्तों, और जैसे ही ठंड पड़ती है, मौसम चेंज होता है ना, तो बहुत ही जल्दी से बीमारियां फैलने लगती है। अब जैसे जुकाम, सिर दर्द, खांसी की समस्या, इन सभी के कारण हमें बहुत ज़्यादा थकान हो जाती है, नींद अच्छे से नहीं हो पाती है, और बच्चे तो बेहद ही परेशान हो जाते हैं दोस्तों। तो इन सभी समस्याओं से निजात दिलाने के लिए आज मैं आपके साथ ऐसा वीडियो शेयर कर रही हूँ जिसे आप बच्चों से लेकर बड़ों तक आजमा सकते हो। बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, और इसके लिए आपको कोई महंगी सामग्री की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ 4 से 5 रुपए में ये मिल जाता है। और ये है दोस्तों जायफल, जो सर्दी के मौसम में तो आपके लिए लाभकारी है। बाकी वैसे ज्वाइंट पेन वगैरह आपको हो रहे हैं, आपके चेहरे पे जाइया पड़ी हुई है, जैसे कई बार धूप में काम करने से या प्रेगनेंसी के बाद में जाइया पड़ जाती है, साथ के साथ सिर दर्द की समस्या, कफ, पित्त और वात, सभी चीज़ों में ये फ़ायदा करता है दोस्तों। बहुत फ़ायदे का फल है ये। तो मैं ये शेयर करूंगी आपके साथ कि आपको ये किस कंडीशन में और किस तरह से लेना है दोस्तों। अगर सिर में दर्द है तो आप इसका सेवन कैसे करें, या फिर आपको जाइयों पे लगाना है, या ज्वाइंट पेन के लिए लेना है। और सबसे बड़ी समस्या होती है दोस्तों नींद की, नींद ना आना। क्योंकि जब इतनी सारी दिक्कत होती है ना, सर दर्द, खांसी, जुकाम या बाकी की थकान वगैरह, तो हमें नींद नहीं आती है। लेकिन नींद आने के लिए तो ये रामबाण है दोस्तों। इसका जो तरीका आपको मैं बताऊंगी ना, वो ध्यान से देखना आप और आजमा कर देखना। आपको इतनी अच्छी नींद आएगी कि आप सुबह एकदम तरोताज़ा महसूस करेंगे अपने आप को। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे जायफल का पाउडर बना लेते हैं। तो पाउडर आप इस तरीके से भी बना सकते हो, कूट कर भी बना सकते हो, या फिर इसके छोटे छोटे टुकड़े तोड़कर आप ग्राइंडर जार में भी बना सकते हो। जो अपना मसाले वाला ग्राइंडर जार होता है ना, छोटा वाला, उसमें बिल्कुल अच्छे से बारीक पाउडर इसका बन जाता है। लेकिन अगर आप इसे इस तरीके से बारीक ग्रेट करके ले लेंगे तो भी ये आपका आसान कर देगा। तो आप इसका पाउडर भी बना सकते हो, और इस तरीके से बारीक ग्रेटर से ग्रेट करके भी ले सकते हो। अब आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है दोस्तों, तो सबसे पहले मैं आपको सर्दी जुकाम के लिए बता देती हूँ। बच्चों को कैसे देना है आपको, और बड़ों को कैसे देना है। क्योंकि आजकल जो सर्दियाँ शुरू हुई हैं, जैसे ही मौसम चेंज हुआ है ना, तो सर्दी, जुकाम, खांसी, ये सभी समस्याएं बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं सभी को। तो मैंने यहाँ पे पहले से ही बना कर रखा हुआ है, क्योंकि जब भी ऐसी समस्या होती है तो थोड़ा सा ले लो आप तुरंत ही ठीक महसूस करते हैं दोस्तों। इससे जायफल के अंदर ढेरों पोषक तत्व होते हैं दोस्तों, जैसे इसके अंदर पोटेशियम, कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम और मिनरल का ये खजाना होता है। आप इसकी एक चुटकी अगर पानी के साथ या दूध के साथ सेवन कर लेते हैं ना, तो आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। सुबह आप एकदम तरोताज़ा महसूस करेंगे अपने आप को। पहले मैं आपको बच्चों के लिए यहाँ पे सिरप बनाना बता देती हूँ दोस्तों। सिर्फ आपको एक चुटकी जायफल ले लेना है। यहाँ पे ज़्यादा जायफल की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल एक चुटकी जितना। ये चम्मच बहुत ही ज़्यादा छोटी है, आप चुटकी से लेंगे तो ये एक ही चुटकी इसके अंदर जायफल पाउडर आपको ले लेना है। अब इस जायफल पाउडर के साथ में आपको लेना होगा यहाँ पे शहद दोस्तों। सिर्फ 2 चीज़ें ही, आपके जो चेस्ट में बलगम जमा हो जाता है ना, बहुत टाइम से जमा है, पुराना हो गया है, आप देखेंगे ना आपका 2-3 दिन में ही एकदम साफ हो जाएगा। अब बच्चों के हिसाब से यहाँ पे आधा चम्मच आप डाल ले इसमें शहद। आप 6 महीने के ऊपर के बच्चे को ये दे सकते हैं मिक्स करके। बच्चे को पता है क्या होता है इससे, एक तो जो बच्चे को सर्दी, जुकाम, खांसी वगैरह के कारण बॉडी में पेन होता है ना, उससे राहत मिलेगी। दूसरा, बच्चे को नींद अच्छी आएगी। और तीसरा, बच्चे के चेस्ट में जितना भी बलगम है, खांसी है, वो बलगम पूरा बाहर हो जाएगा दोस्तों। खांसी में बेहद ही आराम मिलेगा। सिर्फ इस तरीके से आप उंगली से चटाते, छोटे बच्चे हैं तो, और 6 महीने से ज़्यादा बड़े बच्चे हैं ना, तो आप उन्हें चम्मच से दे दें, आधा चम्मच। अब अगर बड़े हैं, जेंट्स हैं, लेडीज हैं, कोई भी ले सकता है इसको, तो इसमें आप 2 चुटकी सौंठ पाउडर और डाल लें। सौंठ पाउडर नहीं है तो आप इसमें डाल सकते हैं थोड़ा सा अदरक का रस। तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। थोड़ा सा शहद और मिलाएंगे, बेडे के हिसाब से 1 चम्मच ले लेंगे शहद की। अच्छे से मिक्स करने के बाद में यहाँ पे ये 2 चम्मच सिरप आपका तैयार हो जाएगा। आप 2 बार में ले लें, आपको बेहद आराम मिलेगा खांसी जुकाम में भी, और जमा हुआ जो बलगम है वो पूरा बाहर निकलने लगेगा दोस्तों। पुरानी से पुरानी खांसी भी है ना, उसमें भी बेहद आराम मिलेगा। छाती में जैसे पूरी तरह से पैक हो जाती है, जाम हो जाती है, तो आपको बहुत ज़्यादा लाभ देगा ये। अब दूसरा तरीका आपको बता देती हूँ। जैसे बैंकर से बैंकर सर दर्द हो जाता है कई बार सर्दी जुकाम के कारण, या फिर जो बच्चे रहते हैं उनका डाइजेशन सिस्टम खराब हो जाता है दोस्तों। दूसरा, बच्चे जो बार बार बीमार होते हैं, और वैसे भी ये हमें सर्दियों में देना चाहिए बच्चे को। ये बच्चे के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होता है। तो आप इस तरीके से थोड़ा सा पानी डालकर इसको घिस कर ले लें। बहुत ज़्यादा भी हमें नहीं देना होता है बच्चे को, सिर्फ आप चम्मच का 4था या 5वां हिस्सा इसको दे। इस तरीके से ये लिक्विड रहता है, फुल भर के चम्मच आपको नहीं देनी है। साथ के साथ आपको यहाँ पे गर्म पानी का इस्तेमाल करना है दोस्तों। पानी जो है गुनगुना होना चाहिए।
आप सर्दियों में जब भी पानी का इस्तेमाल करते हैं तो गुनगुने पानी के साथ में ही आप मेडिसिन ले या फिर आप इस तरीके से जायफल वगैरह का इस्तेमाल करें। तो हल्के से गुनगुने पानी में ही आपको ये बच्चे को पिलाना चाहिए। इससे बच्चे को नींद बहुत अच्छी आएगी। साथ के साथ आप ये रेगुलर भी दे सकते हो बच्चे को। नहलाने के बाद में आप ये पिला दें, ऊपर से आप दूध पिलाएं और बच्चा तुरंत सो जाएगा। 2-3 घंटे तक बच्चा सोएगा, बिल्कुल ही आराम महसूस करेगा। दूसरा जो ये घिसा हुआ जायफल है ना दोस्तों, पानी के साथ में जैसे बैंकर सर दर्द हो जाता है कई बार सर्दी जुकाम के कारण, तो आप अपने माथे पे लेप कर ले इस तरीके से पानी के साथ जायफल घिसकर, आपको तुरंत राहत मिलेगी। थोड़ा सा मैं यहाँ पे दूध में घिस रही हूँ। इससे होगा क्या कि जैसे आपके चेहरे पे जाइया पड़ी हुई है, कई बार क्या होता है प्रेगनेंसी के बाद में या फिर धूप वगैरह में ज़्यादा काम करने से, और वैसे भी कई बार किसी चीज़ की कमी हो जाती है हमारे शरीर में तो जाइया हो जाती है। तो जाइयों को आप ख़त्म करने के लिए क्या करें, यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा जायफल दूध में घिस कर ले और जहाँ भी आपको जाइया पड़ी हुई है गाल पे आप वहाँ लगा लें दोस्तों। और इससे दाग धब्बे जो होते हैं ना बॉडी पे, कहीं पे भी दाग धब्बे जैसे चोट के निशान हो जाते हैं, जले हुए के हो जाते हैं, वहाँ भी आप लगा सकते हो। उसमें भी आपको इससे तुरंत राहत मिलेगी। सप्ताह भर भी अगर आप इस तरीके से कंटिन्यू लगा लेंगे ना तो दाग जो है अपने आप फीका पड़ने लग जाएगा और कब खत्म हो जाएगा आपको पता भी नहीं लगेगा दोस्तों। तो ये हमने आपके साथ इस तरीके से इसके नुस्खे कुछ शेयर किए हैं दोस्तों। अब आपको नींद नहीं आती है तो आप इसका इस्तेमाल कैसे करें उसका भी मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ। नींद इससे बहुत ही अच्छी आती है। आप इसका सेवन करके देखना और बाद में मुझे कमेंट करके बताना आपको कितना ज़्यादा फायदा हुआ। जैसे जोड़ों का दर्द, मांसपेशियों में अकड़न और जकड़न हो जाती है, ये समस्याएं हमें अक्सर बारिश के मौसम में या फिर सर्दियों में होती है दोस्तों। तो इससे निजात पाने के लिए आप क्या करें, 1 गिलास दूध ले लें। यहाँ पे आप गाय का दूध ले सकते हो या फिर आपके पास जो भी दूध आता हो आप वो ले सकते हैं। 1 गिलास दूध को आप गर्म करें और इसके अंदर डाल दें आप यहाँ पे 2 चुटकी जायफल पाउडर। अगर बड़े ले रहे हैं तो, बच्चों को अगर दे रहे हैं आप तो आप 1 चुटकी दे सकते हो। वैसे बच्चे को ये देने की ज़रूरत नहीं होती है, बड़ों के लिए है। बड़ों की जो थकान होती है तुरंत ही दूर हो जाती है दोस्तों, क्योंकि इसको पीने से नींद अच्छी आएगी और सुबह नींद अच्छी हो जाती है ना तो आप एकदम तरोताज़ा उठते हैं, अच्छा महसूस करते हैं। बस इसको डालने के बाद में आप कम से कम 4-5 मिनट तक धीमी आंच पर इसको बॉईल होने दें। अगर आप इसमें मीठा डालना चाहते हैं ना तो आप थोड़ी सी शक्कर डाल सकते हो, मिश्री डाल सकते हो, दोनों में से कोई एक चीज़ इसमें आप डाल लें। जायफल जो होता है दोस्तों गर्म तासीर का होता है, इसलिए अगर आप इसका सर्दियों में सेवन करते हैं ना तो आपको सर्दी जुकाम, खांसी, जोड़ों का दर्द, नींद की समस्या, इन सभी से निजात दिलाता है। बस आपको ये 4-5 मिनट बॉईल कर लेना है। उसके बाद में इसको आप रूम टेम्परेचर पे ही हल्का सा ठंडा होने दें और ठंडा होने के बाद में आप इसका सेवन करें रात के समय। आपको ये दिन में तो बिल्कुल भी नहीं लेना है क्योंकि जायफल से नींद बहुत आती है दोस्तों। और रात को अगर लेंगे ना आप सोने से पहले तो आपको अच्छा लगेगा, आप बिल्कुल अच्छे से सोएंगे क्योंकि काम की टेंशन नहीं होती है। और ये आपको सप्ताह में कैसे लेना है, जैसे आपने एक दिन जायफल का दूध ले लिया रात को, दूसरे दिन आप ना लें, तीसरे दिन आप ले ले, ऐसे करके आप सप्ताह में 3 बार ही इसका सेवन करें दोस्तों सर्दियों के मौसम में। तो ये थी हमारी आज की बहुत ही यूजफुल सी जानकारी। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। और अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।